Hello everyone, welcome back to my YouTube channel. I'm back with a brand new vlog today. In today's vlog, we are going to pick up my car from a garage. This morning I have dropped my car for a service and garage वालों ने अभी फ़ोन किया मुझे कि आपकी गाड़ी रेडी है, आप ले जाएं आके. So I'm just on the way, walking to garage. It's not far away from my home. So going there and let's pick up the car and then we'll go to a car wash for a wash as well same time. 15 minutes later. So guys, I have picked up my car, is ready to drive away. So आपको दिखाता हूँ. तो गाड़ी की जनाब सर्विस हो चुकी है कि इन्होंने जो फ्रंट की जो है डिस्क ब्रेक्स और जो है ब्रेक पार्ट वगैरह भी नए डाल दिए. पीछे वाले ठीक थे तो जो फ्रंट वाले हैं वो थोड़ा सा खराब थे तो वो डाल दिए. थोड़ी सी गंदी है गाड़ी. अब कार वॉश पे जाएंगे और वहाँ से गाड़ी को वॉश भी करवाते हैं क्योंकि गैरेज में जो जब दी थी गाड़ी तो क्लीन थी थोड़ी. तो आपको दिखाता हूँ, आप देख सकते हैं कि अंदर से गंदी हो चुकी है. Let's put the phone in a clip and then we'll record video while we are driving. और कार वॉश पे जाते हैं और गाड़ी को धुलवाते हैं. Let's go to car wash now. गाड़ी जो काफ़ी स्मूथ हो गई है, ब्रेक पैड्स वगैरह डिस्क नहीं जल गई हैं और इंजन ऑयल वगैरह चेंज हो गया, फिल्टर चेंज हो गए हैं. सो ड्राइविंग वेरी नाइस एंड स्मूथ जस्ट नाउ. जस्ट नीड अ क्लीन अप. A few moments later. So guys, we are back to a Loki car wash and our car gonna be cleaned up inside out. Okay. So we'll go for a wee walk and come back and then that's gonna be ready. 5 minutes later. So guys, गाड़ी जो बाहर से जो है वो वॉश कर दी गई है कम्प्लीटली. तो अब अंदर से जो है वो पहले होवर किया जाएगा, डोर वगैरह साफ किए जाएंगे और इसके बाद जो है वो कारपेट और सीट जो है हमारी कार की वो जो है शैम्पू करके उसको अच्छी तरह से धो के सुखाया जाएगा. और ये बिल्कुल ऐसे ही लगेगा जैसे बिल्कुल अभी हम नई गैरेज से लेके आए हैं. तो अभी जब क्लीन हो जाएगा तो फिर आपको दिखाते हैं कि अंदर से कितना क्लीन हो गया. तो गाइस, हमारी गाड़ी जो है वो रेडी हो चुकी है. अभी मजा आएगा ना भिड़ो. आउटसाइड इनसाइड जो है तमाम क्लीनिंग हो चुकी है. टायर से भी वॉशअप करके इन्होंने विंडो क्लीन की है, टायर क्लीन किए हैं और पॉलिश कर दी है. अंदर से भी ये देख सकते हैं आप, ये साफ कर दिया गया है. सीट्स जो है हमारी साफ हो चुकी हैं, कारपेट हर चीज़ जो है इन्होंने नाइस क्लीन कर दिया गया है. देख सकते हैं तमाम जो है ग्लास, विंडो के, फ्रंट सीट, इंटीरियर, ये सब कुछ इन्होंने पॉलिश करके सब कुछ क्लीन कर दिया है. तो अब हमारी कार जो है वो रेडी हो गई है ड्राइव अवे के लिए. हमारी जो कार है वो रेडी है. सीट्स जो है अभी इसकी गीली है क्योंकि शैम्पू करके इन्होंने धोया है सीट्स को. तो अभी सीट्स जो है वो हमारी काफ़ी वेट हैं. तो इन्होंने ये जो है मुझे
सीट के ऊपर ड्राइव अवे के लिए जो है थोड़ा सा बैग लगा दिया है ताकि मेरे कपड़े जो हैं वो गीले ना हों, इसलिए ये पेपर लगा दिया इन्होंने। समझ रहे हो? समझ रहे हो आप? तो अब हम चलेंगे घर और इसका हीटर ऑन कर देंगे ताकि इसकी जो सीट्स हैं वो ड्राई हो जाएं। तो आज का व्लॉग इधर ही एंड करते हैं। सो गाइस, हमारी गाड़ी जो है वो उसकी आज सर्विस भी हो गई है और उसकी आज हमने उसको नाइस क्लीन भी करवा लिया है, अंदर से बाहर से वॉशअप करवा लिया है। तो हमारी गाड़ी जो बिल्कुल फिर से नई हो गई है। तो आज का व्लॉग इधर ही एंड करते हैं, फिर मिलेंगे एक नए व्लॉग के साथ। अगर आपको मेरी वीडियो अच्छी लगे तो प्लीज़ लाइक और सब्सक्राइब ज़रूर कीजिए। अल्लाह हाफिज़।